السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حاضرین, آج کا یہ پروگرام جو 24 اکتوبر 2021 کو مسجد خدیجۃ الکبریٰ میں منعقد ہے, جس کا عنوان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے درخشاں پہلو. الحمدللہ مجھ سے پہلے 5 علماء کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مختلف گوشوں پر روشنی ڈالی ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. صدر کے لیے بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ سب کی بات خاموشی کے ساتھ سنتا رہتا ہے, لیکن جب اس کی باری آتی ہے تو لوگ تھک جاتے ہیں. تو آپ لوگ تھکے تو نہیں ہیں؟ میں بہت مختصر وقت میں بات کروں گا انشاءاللہ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی محبت کو باقی رکھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر گفتگو کرنا یہ بھی ثواب کا ذریعہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف گوشوں پر روشنی ڈالی گئی ہے. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو ہم تقسیم کرنا چاہیں تو 3 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. ایک عبادات کا معاملہ, دوسرا معاملات کا, اور تیسرا اخلاقیات کا. اگر عبادات کے سلسلے میں ہم گفتگو کریں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت میں سب سے افضل تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادتیں ہماری عبادتوں کی طرح نہیں ہوتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے لیے آئیڈیل اور نمونہ بنا کر بھیجے گئے تھے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار جنگ کے موقع پر تھے, سارے لوگ تھکے ہوئے تھے, سب لوگ سو گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کی ذمہ داری دی کہ بلال تم صبح کو لوگوں کو جگا دینا. سارے لوگ سوئے تھے, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں سو نہ جاؤں کر کے رات بھر جاگتے رہے اور سنت پڑھتے رہے, نفل پڑھتے رہے, تہجد پڑھتے رہے. صبح کے وقت نیند آ گئی. صبح کے وقت کی نیند بہت گہری ہوا کرتی ہے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی سو گئے. سوئے, اس قدر سوئے سب لوگ کہ سورج نکل گیا. سورج کی شعائیں صحابہ کرام کے چہروں پر پڑیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونک کر اٹھے, سورج بلند ہو چکا ہے, دھوپ نکل چکی ہے.
हजरत बिलाल से कहा, बिलाल मैं तुम्हें जिम्मेदारी दिया था कि सबको जगा देना, तुम खुद सो गए। कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, जिस जात ने आप लोगों को सुलाया था उसी ने मुझे भी सुला दिया। एक वक्त की फजर की नमाज, हमारी कितनी फजर की नमाजें जाती हैं। नबी की सीरत पर गुफ्तगू हो रही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरज निकलने के बावजूद भी उस जगह पर नमाज नहीं पढ़ी, और आपने फरमाया कि इस जगह पर शैतानों का बसेरा है, यहां हम नमाज नहीं पढ़ेंगे। आप दूसरी वादी में गए, आपने वहां नमाज पढ़ी। एक नमाज छूटने का आपको इतना अफसोस हुआ। आज हमारी कितनी नमाजें छूटती हैं, वो भी सो गए थे। सो जाना अलग है और सोना अलग है। आदमी को कभी नींद लग जाती है, मुझे भी लग जाती है, आप लोगों को भी लग जाती है, अल्लाह माफ करेगा। लेकिन शाम को ही इरादा कर लेना है कि पढ़ना नहीं है, तो सोचिए ये कितना बड़ा गुनाह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग के मौका पर थे, कुफार और मुशरिकीन के साथ घमसान की जंग चल रही थी, और जंग इतनी भयानक और खतरनाक थी कि असर की नमाज का वक्त निकल गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अपने दुश्मन के लिए भी दुआ करने वाले, लेकिन जब आपकी असर की नमाज छूट गई, उसका वक्त निकल गया, तो अल्लाह के रसूल ने उनके लिए बददुआ की। कहा, अल्लाह इनके कब्रों को तू आग से भर दे, इनके घरों को तू आग से भर दे, इन्होंने आज हमको असर की नमाज से गाफिल कर दिया। ये दो फर्ज नमाजों का वाकया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फराइज के अलावा तहज्जुद का एहतमाम करते थे। एक दफा आपकी बीवी ने देखा कि आपका बिस्तर बहुत पतला है और सोते हैं तो आपके पीठ पर चटाई के निशानात पड़ जाते हैं, बोरिए के निशानात पड़ जाते हैं। बीवी ने मोहब्बत में आपकी गुदड़ी को बिछौने को डबल कर दिया। उस जमाने में तो सोफे वगैरह थे नहीं, आजकल कितने मोटे मोटे सोफे और गद्दे चल रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस बिस्तर पर सोते थे उस बिस्तर को डबल कर दिया गया। नींद आ गई, हजरत बिलाल की आवाज सुनी, अस्सला तो खैरु मिनन नौम, नमाज सोए रहने से बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तहज्जुद की नमाज चली गई। फजर की नमाज पढ़ने के बाद सीधे घर में पहुंचे और कहा, किसने आज हमारे बिस्तर को डबल कर दिया था, इसकी वजह से आज हमारी तहज्जुद की नमाज चली गई। तो ये आपकी इबादतों का मामला है, जबकि आपके अगले पिछले तमाम खताएं गलतियां लग्जिशें माफ़ कर दी गई। हमारा अकीदा है आप खताएं तो नहीं करते हैं, लेकिन बशरी तकाज़ों के तहत जो लग्जिशें हुई हैं अल्लाह ने उनको भी माफ़ कर दिया। तो ये आपकी इबादत का मामला है। अगर इस सिलसिले में गुफ्तगू की जाए तो बात काफ़ी लंबी हो सकती है। मामलात, आप हर एक के साथ बहुत अच्छा मामला रखते हैं, दोस्तों के साथ भी आपके मामलात बहुत अच्छे थे। हमने बारहा सुना होगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मक्का से मदीना जा रहे हैं। आपने हजरत अली को कहा कि अली, आज तुम मेरे बिस्तर पर सोओगे और तीन दिन के बाद तुम भी मदीना चले आना। क्यों अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को बिस्तर पर सुलाया था? कहा, मक्का के कुछ लोगों की अमानतें हमारे पास रखी हुई हैं, इन अमानतों को उन तक पहुंचा देना, उसके बाद आप भी चले आना। ये आपके मामलात हैं। अगर उस जगह पर हम होते तो बोलते, इन लोगों ने हमें इतना सताया है, आज हमको सफ़र भी करना है, माल का भी इंतज़ाम हो गया। अगर एक आदमी के माल में भी खयानत होती तो क़यामत तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को दागदार कर दिया जाए। आप मामलात में बहुत साफ थे, दुश्मन भी आपके मामलात पर कभी उंगली नहीं उठा सके, और दुश्मन ने भी इस बात की गवाही दी कि आप अमानतदार हैं, आप सच्चे हैं, आप वादे के पाबंद हैं, आप कभी झूठ नहीं बोलते हैं,
आप कभी किसी को धोखा नहीं देते हैं, ये आपके अखलाक और किरदार थे कि दुश्मन ने भी आपके इन अखलाक और किरदार की गवाही दी। मुआमिलात को हमेशा दुरुस्त रखो, हर एक के साथ हमारा मामला सही और दुरुस्त होना चाहिए। आमतौर पर लोग बच्चों को बच्चा समझते हैं, डांट देते हैं, उनको झिड़क देते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से बड़ी मोहब्बत करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैं कभी कभी नमाज पढ़ाता हूँ और मुझे मेरे दिल में ये ख्वाहिश पैदा होती है कि मैं नमाज को ज़रा लंबी करूँ। मैं सुनता हूँ कि कोई बच्चा रोने लगता है, मुझे उस बच्चे के ऊपर रहम आता है। मैं सोचता हूं कि उस बच्चे के रोने की वजह से उस माँ को कितनी तकलीफ होगी। इन मसाइल को सोच करके मैं नमाज मुख्तसर कर देता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से बड़ी मोहब्बत करते थे। सही बुखारी की हदीस है, हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु जब गुजरते थे तो खेलते हुए बच्चों को देखते तो उनसे सलाम किया करते थे। तो किसी ने कहा आप तो बच्चों से भी सलाम करते हैं, तो हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा मैं नहीं, अल्लाह के रसूल भी बच्चों से सलाम किया करते थे। आज हम अपनी बीवी से सलाम करना तौहीन समझते हैं, आज हम अपने भाई से सलाम करना तौहीन समझते हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटे बच्चों को भी सलाम करते, आज हम छोटे बच्चों से सलाम करेंगे, ये बच्चे हमसे सीखेंगे और कल ये हमें पहले सलाम करने की कोशिश करेंगे। ये खामोश तरबियत है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ों का भी एहतराम करते थे। आपने अपनी उम्मत को भी यही सबक दिया, मन लम यरहम सगीरना वलम युवक्किर कबीरना फलैस मिन्ना। जो छोटों पर शफ़क़त और मेहरबानी ना करे, जो बड़ों का इज्जत और एहतराम ना करे, वो हमारे तरीक़े पर नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मजलिस में बैठे हुए थे, गुफ्तगू कर रहे थे, एक बुज़ुर्ग आदमी आए जिनके बाल सफ़ेद हो गए थे, बुज़ुर्गी उनके चेहरे से जाहिर थी, वो नबी के करीब आना चाहते थे। सहाबे किराम ने उनको जगह देने में, रास्ता देने में ज़रा देर कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्सा हुए और आपने उस वक्त ये बात फरमाई थी कि जो बुज़ुर्गों का एहतराम न करे वो हम में से नहीं है। बुज़ुर्गों की इज्जत करना, बुज़ुर्गों का एहतराम करना, बुज़ुर्ग हमारा अपना हो या पराया, बड़े लोगों की इज्जत करना, बड़े लोगों का एहतराम करना, ये हमारा दीन है, यह हमारा धर्म है, यह हमारा मज़हब है, यह हमारे नबी का हुक्म है, यह हमारे आला अखलाक की मिसाल है। हर बड़े शख्स का एहतराम करना चाहिए, उसकी तौकीर करनी चाहिए, उसकी इज्जत करनी चाहिए, जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। आज हम किसी को काम पर रखते हैं, ग़ुलामी का दौर तो ख़त्म हो चुका है, हम नौकर कह सकते हैं या मुलाजिम कह सकते हैं। मुलाजिम के साथ हमारा क्या ताल्लुक होता है, क्या रवैया होता है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ग़ुलामी का दौर चलता था, लोग जानवरों की तरह से इंसानों को भी ख़रीदते थे, ग़ुलामों को कोई इंसान नहीं समझता था, उनके ऊपर अपना पूरा हक डालते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ुलामों से कैसे मोहब्बत करते थे? हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी हज़रत खदीजा ने उनको ख़रीदा था, ग़ुलाम थे, नबी से शादी करने के बाद नबी की खिदमत में दे दिया। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद बिन हारिसा को इतनी मोहब्बत दी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अखलाक की वो आला मिसाल कायम की कि हज़रत सुमामा बिन अस्सान के पास जाते हैं, कहते हैं माँ बालूका या सुमामा, ऐ सुमामा तुम्हारे लिए, और अगर आप मेरे ऊपर एहसान कर दें तो मैं आपका एहसान मंद रहूँगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म दिया, तीन दिन मुसलसल ये मामला होने के बाद, कि सुमामा बिन अस्साल को ले जाओ, मदीने की सरहद पर छोड़ करके आ जाओ। इज्जत के साथ सुमामा बिन अस्साल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब सहाबे किराम के और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अखलाक और किरदार को देखा तो कहा मुसलमान होने के लिए क्या करना पड़ता है?
कहा बस आप गुसल कीजिए, नबी की खिदमत में पहुंचिए, कलमा पढ़िए। हज़रत सुमामा बिन अस्साल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु करीब ही एक तालाब पर गए, वहाँ आपने गुसल किया, अपने कपड़े साफ किए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुँचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के झुरमुट में बैठे हुए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निगाह उठाई तो सुमामा बिन अस्साल सामने खड़े हैं। प्यारे नबी ने फरमाया, सुमामा तुमको तो छोड़ दिया गया था, तुम फिर क्यों आ गए? कहते हैं अपना बना के छोड़ दिया, क्या असीरी है क्या रिहाई है? अपना बना के छोड़ दिया, क्या असीरी है क्या रिहाई है? ऐ नबी, आपके अखलाक आपसे दूर होने की इजाज़त नहीं देती। नबी के अखलाक इतने ऊंचे थे। मेरे भाइयों, आला अखलाक के हामिल बनो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अफ़ो दरगुज़र का मामला करते थे। बहुत सारे वाक़यात हैं। जब मक्का फतेह हुआ, 10,000 की तादाद में सहाबे इकराम थे और मक्का के लोगों को मालूम हो गया था कि आज उनका अंजाम बहुत बुरा होने वाला है, लेकिन नबी के अखलाक से इतने मुतासिर थे, उनको मालूम था कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहम और करम की दुहाई दी जाए तो हमको ज़रूर माफ़ कर देंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही कहा, जाओ मैं तुमसे वही कहता हूँ जो यूसुफ़ ने अपने भाइयों से कहा था, इज़हबू अंतुम वत्तलाका, जाओ तुम सब लोग आज़ाद। दुश्मन को माफ़ कर देना, उसके बाद हमेशा हमेश के लिए उसको अपना बना लेना, यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला अखलाक की दलील। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात के सबसे बड़े इंसान हैं, लेकिन अपने सहाबा के दिलों में अपना मकाम पैदा करने के लिए कभी सहाबा को ये एहसास नहीं होने देते थे कि आप डिक्टेटर हो। आप सहाबा को छोटे छोटे मामलात में मशवरा किया करते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने यह हुक्म भी दिया, वशाविरहुम फिल अम्र, आप अपने सहाबा से मशवरा कीजिए मामलात में, वो अम्रहुम शूरा बैनहुम, और उनके मामलात आपस के मशवरे से तय पाते हैं। जब भी कोई अहम मामला होता, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को बुलाते थे, मशवरा करते थे। सहाबा अपने अपने तजर्बात की रोशनी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशवरा देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन मशवरों पर अमल करते थे। कभी कभी ऐसा होता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहन में वो बात नहीं रहती थी, लेकिन सहाबा के मशवरे से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक्ल में, आपके दिमाग में और आपके इल्म में वो बात आ जाती थी। हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का मशवरा था कि ऐ अल्लाह के रसूल, सुलह हुदैबिया के मौका पर, ऐ अल्लाह के रसूल आप हुकूमत दीजिए, आप अपने सर के बाल छिलाइए, आप अपना जानवर ज़बह कीजिए, ये आपकी बीवी ने मशवरा दिया था। हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मशवरा दिया था ग़ज़वे खंदक के मौका पर कि ऐ अल्लाह के रसूल, इस बार हम ऐसी जंग करेंगे, आप मदीने के चारों तरफ खंदक खुदवाएं। सहाबे कराम कैसे कैसा मशवरा देते थे। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कैसे कैसे मशवरे, लोगों को अपने से करीब करने के लिए ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं। हम ये सोचें कि लोग हमारी बात मानते रहें, लोग हमारी सुनते रहे, ऐसा नहीं होता है। लोगों को अपनाइयत का एहसास होना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा इल्म रखने वाले, सबसे ज़्यादा तजर्बा रखने वाले, कायनात के सबसे बड़े आदमी, लेकिन फिर भी अपने सहाबा के साथ घुल मिल कर रहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी सख्त ज़ुबान नहीं इस्तेमाल करते। कभी भी सहाबा से गुफ्तगू करते वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नरम लहजा इस्तेमाल करते थे। कभी कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सहाबी को कोई गलत काम करते हुए देखते, आपको हक था, आप चाहते तो टोक सकते थे, आपको हक था, आप चाहते तो मना कर सकते थे, लेकिन इज्जत नफ्स का ख्याल करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबे में बताते थे, मैं देखा हूँ कुछ लोग ऐसा ऐसा करते हैं, कुछ लोग इस तरह से करते हैं। सहाबी को मालूम हो जाता था कि ये काम अल्लाह के रसूल को पसंद नहीं है।
मेरे भाइयों, हमें भी चाहिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन अखलाक को, किरदार को, मामलात को हम अपने अंदर नाफिज करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी 63 साल ज़िंदगी, आपकी सदाकत, आपकी सच्चाई, आपकी रास्तबाजी, दुश्मन भी इस बात को मानते हैं। पूरी 63 साल ज़िंदगी के अंदर कोई भी एक वाकया उठा करके नहीं दिखा सकता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी झूठ बोला हो। आज लोगों को बताया जाता है तो कहते हैं भाई बगैर झूठ के आज काम नहीं होता, बगैर झूठ के आज काम नहीं। झूठ बोलना गुनाह है और उस झूठ पर गलत दलील देना ये और बड़ा गुनाह है। क्या जो लोग झूठ नहीं बोलते हैं उनकी ज़िंदगी नहीं गुजर रही है? मेरे भाइयों, सच्चाई को लाजिम पकड़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों के साथ कैसा रहते थे? आप उनके काम में हाथ बटाते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे मोहब्बत का इजहार करते थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से किसी ने पूछा कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में होते हैं तो क्या करते हैं? कहा घर के काम काज में हाथ बटाते हैं। लेकिन जैसे ही हजरत बिलाल की आवाज़ आपके कानों से टकराती है, आप ऐसा रुख फेर लेते हैं गोया कि मुझे पहचानते नहीं। बीवियों के हुकूक अदा करते हुए उस वक्त तक जब तक कि अल्लाह के हक का वक्त नहीं आया, जब नमाज का वक्त हो गया, मौज़िन ने अजान दे दी, तो अब बीवियों का हक नहीं, अब अल्लाह का हक अदा करना। बाज़ लोग बीवियों की इज्जत नहीं करते हैं, बीवियों का हाथ नहीं बटाते, ये गलत है। और बाज़ लोग इतना ज़्यादा करते हैं कि अल्लाह का हक भी गायब कर देते हैं, ये और गलत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, मेरे भाइयों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुख्तलिफ पहलू, हर एक पहलू पर गुफ्तगू करना नामुमकिन ही नहीं बल्कि महाल है, ऐसा हो ही नहीं सकता। अलबत्ता वक्त के तकाज़ों के तहत जो बातें आपके सामने कही जाती हैं, ये हम सब की याद दहानी के लिए, जिसका मुखातब कहने वाला ख़ुद पहले होता है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला मुझे भी और आप तमाम हजरात को भी नबी की सीरत को अपनाने की तौफीक इनायत फरमाए। अगर हमसे कहीं खामियां, गलतियां, कोताहियां हो रही हैं तो हमें इस्लाह करने की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको उल्फत और मोहब्बत के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफीक इनायत फरमाए। आज का ये प्रोग्राम, जिन लोगों ने इसको कामयाब बनाने में मेहनतें की हैं, अगर उनके लिए दुआ ना की जाए तो ये नाशुक्री होगी। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको बेहतरीन बदला इनायत फरमाए। आप हजरात यहाँ तशरीफ़ लाए, आपने वक्त निकाला तकरीबन 3 घंटे सवा 3 घंटे, हम आपके लिए भी दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारी इस वक्त को कबूल फरमाए। और अल्लाह तबारक व ताला हम सबको ये जो हम वक्त निकाले हैं, बात सुने हैं, अल्लाह ताला मीज़ान हसनात में इनको शामिल फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला नजात का ज़रिया बनाए। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस जिसमें आपने फरमाया कि ये इतनी मुबारक मजलिस होती है कि इसमें बिला इरादा भी कोई शख्स अगर आ जाए तो अल्लाह ताला उसको भी माफ़ कर देता है, इसलिए हमारी इस मजलिस में अगर कोई शख्स अपना मुख्तसर वक्त भी लगाया है तो हम उसके लिए भी अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उसके गुनाहों को भी माफ़ फरमा दे। और जितने लोग हैं हम उनसे अपील भी करते हैं कि आइंदा भी जहाँ भी इस तरह की मजलिसें हों, जहाँ किताब व सुन्नत की बात हो, जहाँ अल्लाह और उसके रसूल की बात हो, हम वहाँ पर पहुँचें, वहाँ बात सुनें, ये हमारे लिए दुनिया और आखिरत की कामयाबी की ज़मानत है। कभी कभी मैं लोगों से बताता हूँ, आप पूरा वक्त नहीं निकाल सकते हैं, आपकी मजबूरियाँ हैं, लेकिन कुछ वक्त ज़रूर निकालें। मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर देना ये सही नहीं है। आप गैर लोगों को देखिए, जहाँ किताब व सुन्नत की बातें नहीं होती हैं, जहाँ बुज़ुर्गों के वाक़यात बयान किए जाए, जहाँ किस्से कहानियाँ बयान की जाए, लोग हज़ारों लाखों की तादाद में शरीक होते हैं। और जहाँ अल्लाह और उसके रसूल की बात होती है, जहाँ हमारे ईमान को ताज़ा किया जाता है, जहाँ हमारी दुनिया और आखरत की भलाई की बात होती है, अगर हम वक्त नहीं निकालते हैं तो ये हमारी बदनसीबी है,
हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसी छोटी छोटी मजलिसों को कबूल फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको सच्चा पक्का मुसलमान बनाए, नबी से मोहब्बत करने की तौफीक इनायत फरमाए। हमारे जिन उलमाए किराम ने यहाँ पर ख़िताब किया है, तैयारी करके आए, आपसे गुफ्तगू की है, हम उनके लिए दुआएं करते हैं, अल्लाह ताला उनको दुनिया और आखरत में कामयाबी नसीब फरमाए और तमाम लोगों के दरमियान अल्लाह ताला उल्फत और मोहब्बत पैदा फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे, इस्लाम पर कायम रखे, खातमा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।